नमस्ते एंड वेलकम टू आवर चैनल ऑन जस्ट मैरिड। सो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो मैं थोड़ा सा लाइफ अपडेट दे दूं। एक्चुअली आरुष इज नॉट वेल एट ऑल। उसे बहुत ज़्यादा हाई लेवल का कफ एंड कोल्ड होके रखा हुआ है। मंडे से हमने उसे मेडिसिन देना शुरू हुआ। इट्स बिन मंडे, ट्यूसडे, टुडे इज वेडनेसडे और आज भी ही इज़ नॉट फाइन एट ऑल। एंड कल पूरी रात ये सोया नहीं है। ही वॉज कफिंग और इसका ना कफ निकल रहा था, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। आज सुबह मैंने मेडिसिन दिया, उसने भी उसको वॉमिट कर दिया। थोड़ा सा ब्रेकफास्ट खाया, थोड़ा सा दूध पिया, बहुत ही थोड़ा सा। मैं फोर्स भी नहीं कर रही बिकॉज ऑब्वियसली जब भी तबीयत खराब होता है तो कुछ खाने पीने का मन नहीं होता। सो एक्चुअली व्हाट हैपेंड कि आज आरुष के स्कूल में शॉपिंग मार्केट जाना है, लाइक सुपर मार्केट। सो दे कॉल्ड अस और पूछा कि आरुष इज नॉट कमिंग इन ऑल। सो आई टोल्ड देम कि आरुष इज नॉट वेल एंड दिस इज द रीजन वी आर नॉट सेंडिंग हिम बिकॉज वी डू नॉट वॉन्ट टू इन्फेक्ट अदर किड्स। तो उन्होंने बताया कि लाइक दे आर गोइंग टू एक्सप्लोर समथिंग न्यू एंड दे आर मिसिंग आरुष। एनीवेज सेंड हिम वेन एवर ही फील्स गुड। देन वी डिसाइडेड टू सेंड हिम टू स्कूल और अभी हम जा रहे हैं उसको स्कूल भेज। और आरुष जल्दी जल्दी रेडी हो जाओ, चलो, मैम इज कॉलिंग यू। सो दिस इज द टाइम वी विल बी सेंडिंग हिम फ्रॉम 11:30 to 12:30 फॉर 1 hour। इसके बीच में हम चले जाएंगे शॉपिंग करने के लिए। आज आप ऑफिस नहीं गए? अभी भी नींद में हूँ, मेरा नींद कंप्लीट नहीं हुआ है। हाथ हटाओ यहाँ से आरुष, डेंजर। हाँ ओके, वन टाइम इज ओके, वन टाइम इज ओके। यस। बाय। ज्यादा ही यार, एकदम पूरा एग्जॉस्ट होकर के। सो बताइए, आज आपने ऑफिस से लीव क्यों लिया है? लीव लिया नहीं है, मैं उठ ही नहीं पाया हूँ। इतना देर हो गया, हम लोग पूरे रात भर आज जगे हैं, पूरा रात भर। ऑलमोस्ट एवरी 20 मिनट्स 25 मिनट्स में आरुष से एक बार उठा रहा था और फिर हम लोग दोनों उठ रहे थे। फिर उसको वापस से क्लीन करना और सब, मतलब ठीक है, उसको कफ हो रहा था तो हम कोशिश कर रहे थे कि वो कफ निकाल दे रात और वो कफ निकाल भी रहा था, लेकिन वो रहा हर बार कफ इतना निकाल रहा है, उसको बहुत उलझन हो रहा है, वो भी नहीं सो पाया। और अभी वो हमने उसे जानबूझ के स्कूल भेजा ताकि वो थोड़ा डाइवर्ट रहे। और क्योंकि हमने उसे थोड़ा सा मेडिसिन वगैरह दिया है, तो सोचा कि ठीक है एटलीस्ट वो एक कुछ देर तक के लिए उसका माइंड डाइवर्ट रहेगा और ठीक है, थोड़ा मोड़ा जो बाकी का काम है हम लोग जल्दी जल्दी निपटा लेते हैं। तब तक हम लोग थोड़ा शॉपिंग कर लेते हैं। शॉपिंग बोलने से लोग सोचेंगे कि हम लोग मस्ती करने जा रहे हैं। नहीं, जैसे कि फिश लेने जा रहे हैं, थोड़ा मेथी भाजी लेंगे, तो जस्ट लाइक दैट ऑफ शॉपिंग। क्योंकि फिश वगैरह है नहीं और हमें तो टाइम मिलता नहीं है फिश खरीदने का। सो हम ऐसे ही कभी भी मौका मिलता है हम चले जाते हैं और फिश लेकर आ जाते हैं। सो या लेट्स गो। आप में से चोको लॉटे पाई किसे किसे पसंद है? मेरा तो फेवरेट है और आरुष भी इसे बहुत पसंद करता है। तो अभी कार में रखा था तो मैं खा जा रही हूँ। घर में मैं मैगी बना के आई हूँ, बट आरुष को स्कूल ड्रॉप करना था बोल के हमने खाया नहीं। और फिर हम बाहर आ गए तो सोचे शॉपिंग करके घर जाते हैं। हाँ।
सो गाइस हम लोग आ गए आरुष के स्कूल पिक करने के लिए। वहाँ पे है रंजीता और प्रतिभा। जब ये लोग मेरा वीडियो देखेगी ना तब बोलेगी ओह आई हैव सीन माय सेल्फ। लेट देम गो। बाय आरुष। बाय बाय। अब वो बैग रखेगी। Come. Arush, how was your school today? Good? Huh? You both are nice. Going bye. Bye. Bye bye. We're going bye. Us bye. Bye. Us bye. उसको आप नहीं चाहिए। गाड़ी में इंटरेस्ट आ गया। Do like this. हाँ, कुछ नहीं होगा, गरम गरम कुछ नहीं है। It's cool. हाँ. Cool. Good. Good. Nose में nose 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 Nose, like nose. this. Good boy, good boy, अरे wow! good boy. Very good boy. Very good boy. Good na mama? Yes, he is a He's a good brilliant. boy, na? Arush is a brave boy. Arush is just brilliant. Yes. Yes, yes. हाँ, nose पे लगा के रखो like this. Yes, you will get relief from the cold. Yes. Yes, good boy. सारे बच्चे लोग ऐसे देखो, सब लोगों को ऐसे अपने आप को नेबलाइज करना है. Just like Arush is doing. Yes, Arush is a good boy. Nose पे लगाओ Arush, nose पे, nose. Like this, like this. You don't touch Papa. Yes, good boy, good. Good. Brave boy, yes. Do Arush, nose पे लगाओ, nose पे लगाओ. Good boy, good boy. Good boy, good boy. Brilliant. Yes, nose पे लगाओ, nose पे लगाओ, nose पे. Mouth पे लगाओ, mouth पे. वो वाला नहीं लगा, वो वाला नहीं लगाना है, लगाओ. Start Arush. Arush is a good boy. ये nose पे लगाओ Arush. Start करके nose पे लगाओ. या nose पे लगाओ. Yes, good boy. See, Arush is brilliant. Good baby. Good No, Arush is a brave boy. baby.